कैसे हैं आप सब। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं FHS के बारे में। FHS मीन्स फीटल हार्ट साउंड के बारे में कि किस किस डिवाइस से हम फीटल हार्ट रेट को सुन सकते हैं। फीटल हार्ट मीन्स गर्भ में जो बच्चे पलते हैं उनकी हार्ट रेट को हम कैसे सुन सकते हैं और किस डिवाइस से सुन सकते हैं, किस वीक में फीटल हार्ट रेट सुनाई देती है, तो उसके बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। ओके, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं कि नॉर्मल जो FHS होती है, फीटल हार्ट साउंड जो होती है, वो कितनी होती है। 120 टू 160 तक नॉर्मल फीटल हार्ट रेट होती है। ओके, तो पहले हम बात करते हैं कि नॉर्मल FHS फीटल हार्ट साउंड कितना होता है। तो 120 टू 160 पर मिनट तक नॉर्मल फीटल हार्ट होता है। ओके, तो पहला जो एक डिवाइस होता है स्टेथोस्कोप जो होते हैं, उससे हम सुन सकते हैं 8 टू 10 वीक्स के जो बेबी होते हैं, फीटस होते हैं, उस पर ये स्टेथोस्कोप से हम उसका साउंड सुन सकते हैं FHS का। ओके, स्टेथोस्कोप ऐसा एक दिखता है। स्टेथोस्कोप पे पार्ट्स के बारे में अगर आपको वीडियो देखनी है तो मैंने एक फुल वीडियो बनाई है स्टेथोस्कोप पे, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी लिंक, आप उसमें चेक कर लीजिएगा। ओके, सेकंड जो होता है पिनाट्स फीटोस्कोप, जो कि 12 से 16 वीक के जो फीटस होते हैं उस पर हमें FHS सुनाई देती है। ओके, जो कि ऐसा दिखता है। ये पिनाट्स फीटोस्कोप है। इस पार्ट्स को ईयरिंग इन बोलते हैं और इस पार्ट को एब्डोमिनल एंड बोलते हैं। ओके, जो कि 8 सेंटीमीटर का होता है। मान लीजिए कि ये एब्डोमेन है, एक प्रेग्नेंट लेडी का ये एब्डोमेन है, ये अम्बिलिकस है। तो फीटस मान लीजिए यहाँ पास है, तो इस पार्ट पे हम जेली लगा के एब्डोमेन पर टच करते हैं और इस पार्ट को ईयर पे लगाते हैं, तो हमें FHS का साउंड सुनाई देता है। ओके, उसे हम डॉपलर बोलते हैं। ओके, तो 16 टू 18 वीक्स का जब फीटस हो जाता है तो हम डॉपलर से उसका FHS साउंड सुन सकते हैं। ओके, तो ये एक डिवाइस है, डॉपलर इसे बोलते हैं। ये ऑन ऑफ का स्विच होता है। यहाँ पास हमें FHS यानी रेट कितना होता है, FHS कितना चल रहा है, 120, 130, 150 जितना भी होता है यहाँ हमें शो करता है। ठीक है, ये एक वायर से प्रोब जुड़ा होता है। ओके, यहाँ पास जेली लगाते हैं और जो प्रेग्नेंट लेडी होती है उनके एब्डोमेन पे जेली लगा के उसे FHS साउंड सुनते हैं। ओके, डॉपलर का आविष्कार डॉक्टर एडवर्ड ने किया था 1958 में। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि डॉपलर मशीन दिखती कैसे है। ओके, सो दिस इज़ द डॉपलर मशीन। ये हो गया हमारा ऑन, ये ऑन हो गया। ये इसका वायर हो गया, इससे ये प्रोब जुड़ा हुआ है, जो कि ये यहाँ हम जेली लगाते हैं और पेशेंट के एब्डोमेन पे जब लगाकर सुनते हैं तो ये ऐसे साउंड करता है और ऐसे चलता है। ओके, ये अल्ट्रासाउंड जेली होती है जिसे लगाकर हम पेशेंट का FHS, बच्चे का फीटल हार्ट रेट सुनते हैं। So yes, you can pick up the heart rate super early with these Dopplers. Oh, there we go. It's adjusting. So now it's 150, 157, 159. It's a lot better when I told it.